अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, किंग ऑफ फूड में आपका स्वागत है। आज फिर आपके सामने न्यू वीडियो लेकर हाजिर हूँ। मेरा नाम है अबू अहमद। उम्मीद है आप जो खैरियत होंगे। साथियों में रोज़ अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि किसी दिन आपके भी मतलब कि अगर मेरे चैनल पे वीडियो दिख जाए तो आप आसानी से परचेस कर सकते हैं। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये मेरे फार्म का ब्रीडर है। ये ब्रीडर है, इसकी लंबान 17 इंच है और चकलान 7 इंच है। ये 37-38 इंच ये इस बकरे की हाइट है। और ये अभी तैयार हो रहा है ब्रीडर। इसकी डिटेल ये है कि इसका कान 17 इंच कान है और 7 इंच चकलान है इसकी। ये बहुत ही एग्रेसिव ये ब्रीडर है। अभी 2 दांत फ्रेश लगा चुका है, ये 4 दांत फ्रेश ये लगा चुका है ब्रीडर। ये तैयार हो चुका है और ये तैयार हो रहा है। ये बहुत ही एग्रेसिव ये दोनों ब्रीडर है, मैं आपको आज दिखा रहा हूँ।